कोई मेरे बारे में बुरा भला कह रहा है। क्यों? मुझे अभी जस्ट छींक आई है इसलिए। छींक आने का बैक बाइटिंग से कोई कनेक्शन नहीं है। इनफैक्ट अल्लाह ताला तो छींक को पसंद करते हैं। और इसका एक साइंटिफिक रीजन ये है कि जब हम छींकते हैं तो हमारे अंदर के जितने भी बैड बैक्टीरियाज होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं। अल्लाह ताला छींकने को पसंद करते हैं और जमाई को नापसंद करते हैं। हमारे नबी ने छींक के टाइम पर दुआ बताई है। हमें अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए जब हमें छींक आए। और सामने वाले मोमिन को कहना चाहिए, उसका हक है ये कहने का, यरहमुकुल्लाह। ठीक है? अल्हम्दुलिल्लाह। यरहमुकुल्लाह। यहदीकुमुल्लाहु व युस्लिहु बालकुम।